दोस्तों एक पक्षी आसमान की ओर देखती है, उसे कुछ पक्षियां उड़ते हुए दिखाई देती है। ये सब देखकर जिसके बाद वो भी एक बड़े से पहाड़ के ऊपर चढ़ जाती है, क्योंकि वो भी उड़ना चाहती थी। मगर उसका एक पंख बड़ा होता है तो दूसरा पंख बड़े वाले से बहुत छोटा होता है। लेकिन तभी ये अपनी दोनों पंखों की मदद से उड़ने की कोशिश करने लगती है, और जैसे ही थोड़ी सी ऊपर जाती है तो उसके छोटे वाले पंख उसका साथ नहीं देती है, जिससे वो खाई में गिर जाती है। और तभी उसके ऊपर एक हरी पत्ती आकर गिरती है, जिसके बाद वो उस हरी पत्ती को लेकर अपने छोटे वाले पंख से पकड़कर फिर से उड़ने की कोशिश करती है, लेकिन वो फिर से खाई में गिर जाती है। उसके जैसा ही एक और पक्षी थी जो पतंग के बीच में होकर उड़ने की कोशिश कर रही थी, जिसे देखकर वो भी अपने पीछे रॉकेट लगाकर उड़ने लगती है। आखिरकार दोनों पक्षियां उड़ने में नाकामयाब हो जाती है और दोनों को भयंकर चोट लग जाती है। तभी एक पक्षी खाई में गिरने वाली होती है, वैसे ही दूसरी पक्षी उसे पकड़ लेती है। अचानक दोनों पक्षियां तेजी से नीचे खाई में गिरने लगती है। दोनों पक्षियां आगे कुछ ऐसा करने वाली है जिसे देखकर आप वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। दोनों पक्षियां आपस में अपनी छोटे पंख को जोड़ लेती है और दोनों आसानी से उड़ने लगती है।